नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। मेरा नाम शिबिन। हम आज इस वीडियो ट्यूटोरियल में देखेंगे VAV क्या है, HVAC सिस्टम में वेरिएबल एयर वॉल्यूम क्या है, इसका क्या फैसिलिटी है, इसमें कोई फायदा होने वाला है ये सिस्टम लगाने से, हम आज इस वीडियो ट्यूटोरियल में देखेंगे। उसका पहले आप देख लीजिए, जो वीडियो इसमें देख लीजिए VAV क्या होती है, किस लिए वो लगाता है। मैं पहले वो समझा देता हूँ आपको। देखो, फॉर एग्जाम्पल एक AC यूनिट है, या कोई FCU होने दो या कोई AHU होने दो, जो भी होने दो, वो यूनिट से डिफरेंट डिफरेंट बेडरूम्स, लिविंग रूम और किचन वगैरह वगैरह, जैसा बेडरूम, लिविंग रूम, स्टडी रूम, जैसा हर एक ये इसमें मतलब एयर डिस्ट्रीब्यूट करता है। तो कोई कोई आदमी लोगों को कम टेम्परेचर चाहिए, यानी 23 और 24 डिग्री सेल्सियस चाहिए, और किसी लोगों को ज़्यादा ठंडा चाहिए, जिन्होंने सोता है, स्लीपिंग करता है और ब्लैंकेट लगाता है, उसको ज़्यादा कूलिंग चाहिए। तो ये एक ही एयर फ्लो में ये सारे चीज़ कैसे कंट्रोल किया जाता है, उसके लिए यूज़ करता है अपना VAV, वेरिएबल एयर वॉल्यूम। ये किस तरीके से काम करता है, मैंने पहले बोलता हूँ। ये हर एक ब्रांच में, जो देखो आप इस वीडियो में देख रहे, देखो इसमें देखो ये एक रूम है, ठीक है ना, ये एक ब्रांच, ये एक ब्रांच है, ये एक ब्रांच है, ये एक ब्रांच है, ये हर अलग अलग रूम है, ठीक है। ये यूनिट तो एक ही है, मेन यूनिट आप देख रहे, जो मेन यूनिट आपको देख रहे, मेन सप्लाई एयर यहाँ से आती है, तो सप्लाई करके हर एक ब्रांच में जाती है, हर एक रूम में। जो रूम में जो आदमी बैठा है, उधर एक थर्मोस्टेट लगाया जाता है। थर्मोस्टेट क्या है, मैं आपको दिखा देता हूँ। थर्मोस्टेट हमारा जो टेम्परेचर कंट्रोल करने के लिए एक यूनिट होता है, थर्मोस्टेट कंट्रोल। थर्मोस्टेट कंट्रोल का फोटो मैं आपको दिखा देता हूँ, एक मिनट। देखो इसमें आपको दिखाई दे, देखो इस तरीके से लगाता है, दीवार में लगाया होती है, वो आपने टेम्परेचर ऊपर नीचे कर सकता है इसको। ये ऊपर नीचे करने से क्या होता है, ये जो वेरिएबल एयर वॉल्यूम का अंदर एक डाम्पर होती है, ये डाम्पर खोलता है, बंद करता है, खोलता है, बंद करता है, इस तरीके से उसका सेटिंग होता है। जो एक्स्ट्रा जो एयर आती है वो बाहर बाईपास होता है। मैं आपको उसका भी एक फोटो दिखा देता हूँ। फोटो देखने से आपको आराम से समझ जाएंगे वो। देखो इस तरीके से होता है अपना VAV। इसमें एक एक्चुएटर भी आपको दिखाई देती है। देखो ये जो एक्चुएटर, ये इलेक्ट्रिकल एक्चुएटर होती है। उसमें इलेक्ट्रिकल एक्चुएटर में क्या होती है, वो जो है अपना कमांड के हिसाब से, हमने जो कमांड देती है अपना थर्मोस्टेट में, उसके हिसाब से वो एक्चुएटर के अंदर पावराइज्ड गियराइज्ड विथ गियर मोटर होती है। ये अपना डाम्पर को घुमा देता है। डाम्पर समझता है ना अपना, डाम्पर जो हवा को बंद करने वाला और खोलने वाला, मतलब कंट्रोल करने के लिए जो सिस्टम लगाया हुआ है, उसको बोलता है डाम्पर। ये डाम्पर को कंट्रोल करता है, मतलब हमने थोड़ा सा ठंडा ज़्यादा चाहिए, वो खोल देते हैं, समझ ले। जैसा जो यूनिट से जो हवा आती है, ये बंद करेगा, फुल्ली बंद करेगा, तो ये जो डक्ट को आवाज लगेगा, यानी साउंड नॉइस बनेगा, है ना। डक्ट को सीधा आपने जो हवा जो आती है उसको बंद करने से आवाज बनेगा, डक्ट वाइब्रेट करेंगे। तो उसके लिए जब भी बंद करता है तो जो एयर फ्लो सेम ही होंगे, उसको बाईपास किया जाती है, बाईपास वापस चला जाती है। तो आप इसमें मैंने एक फोटो भी डाल रखा हुआ, देखो देखो आपने इसमें बाईपास का ये दिखाई देता है। देखो इसका ऊपर देखो, ये जो बाईपास है, आपको ये ऊपर मैंने थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। देखो ये जो एक साइड से जो हवा आती है, फॉर एग्जाम्पल ये साइड से जो हवा आती है, ये साइड से, तो ये हाँ उसको बाईपास में वापस चला जाती है। जो एक्स्ट्रा एयर जो है वो वापस निकल जाती है, अदरवाइज इट विल मेक नॉइज। अच्छा, इसमें मैंने और एक चीज़ बोलना बहुत ज़रूरी है। हमारे गल्फ में और इंडिया में और बाहर में भी, किधर भी आपको ज़्यादा से ज़्यादा वेरिएबल फ्रीक्वेंसी ड्राइव वाला FCU बहुत कम मिलेंगे। अगर वेरिएबल फ्रीक्वेंसी ड्राइव FCU आपने इस्तेमाल करता है, तो आपने ये वेरिएबल एयर वॉल्यूम VAV को सीधा बंद कर सकता है। जैसा बंद होता है उसका जो यानी FCU का फैन का स्पीड जो है ना, ऑटोमेटिकली मिनिमाइज हो जाएंगे, पूरा कंट्रोल में आ जाएंगे BMS सिस्टम लगाने से। लेकिन वो थोड़ा सा एक्सपेंसिव होती है।
क्योंकि नॉर्मली क्या होता है ना, जो थर्मोस्टेट जो लगाया हुआ है ये एफसीयू का अंदर, जो यूनिट का अंदर, जो फॉर एग्जांपल ये वाला जो यूनिट आपको दिख रहा है, ये वाला जो यूनिट, सॉरी, ये वाला जो यूनिट आपको दिख रहा है, ये वाला जो मशीन, यानी फाइन गोइल यूनिट और एफसीयू और एएचयू जो भी लगाता है, एएचयू में बहुत आजकल बहुत सारा आपको मिल जाएंगे अपना वेरिएबल एयर वॉल्यूम, लेकिन एफसीयू में बहुत कम मिलेगा। अभी जस्ट आना शुरू कर दिया, लेकिन इट इज वेरी लेस। अगर बीएमएस सिस्टम में लगा के ये सारे रूम का अंदर जो हमने बैठाए एयर वेरिएबल एयर वॉल्यूम को अगर बंद किया जाती है, तो ये फैन एफसीयू का जो और एएचयू का स्पीड अपना आप कम हो जाएंगे, उसका जो फैन का स्पीड अपना आप कम हो जाएंगे, उतना ही मात्र एयर भेजेंगे और सारे का सारे रूम का वेरिएबल एयर वॉल्यूम हमने ब्लॉक कर देता है, यानी बंद कर देता है, कोई ऑक्यूपेंसी नहीं है रूम का अंदर, अपने आप अपना एफसीयू शट डाउन हो जाती है, यानी बंद हो जाती है। इस तरीके से काम करते हैं अपना वेरिएबल एयर वॉल्यूम। वेरिएबल एयर वॉल्यूम अभी नॉर्मली वीएफडी के साथ नहीं काम करता है, नॉर्मली अपना क्या नाम कांस्टेंट एयर फ्लो में काम करता है, इसलिए बाईपास लगाई जाती है ना। वीएवी के ऊपर जो बाईपास आपको देखो, ये जो बाईपास आपको मैं दिखा रहा हूँ, एक मिनट, ये वाला जो बाईपास जो है ये डाला जाता है, ठीक है ना। इस तरीके से ये जो वीएवी का सिस्टम काम करता है। और वीएवी में आपको कोयल भी मिलेगा, यानी हीटिंग कोयल, लेकिन हमारा इधर इतना ठंडा प्लेस नहीं है, इसलिए हीटिंग कोयल का उतना कोई जरूरत नहीं है, लेकिन लगा सकता है, हीटिंग कोयल भी लगा सकते हैं, लेकिन आपको ये हीट करने के लिए नॉर्मली कोल्ड एयर आती है एसी से, और उसको हमने कंट्रोल किया जाती है वीएवी के साथ, वेरिएबल एयर वॉल्यूम का साथ। ये बहुत सारा स्पेसिफिकेशन कैसे सेलेक्ट करता है एक वॉल्यूम, एक वीएवी आप एक मैकेनिकल इंजीनियर है इस साइट में या कंस्ट्रक्शन में, आप डिसाइड नहीं करना चाहिए। ये डिसाइड करता है मैन्युफैक्चरर उनका जो पैरामीटर्स होती है, हमें उसको डिजाइन देना है, यानी लेआउट किस तरीके से किधर किधर वीएवी चाहिए, हमने उसको मार्किंग करके दे देंगे, और उसका एयर फ्लो और वेलोसिटी आपने मेंशन कर दीजिए वहाँ, बाद में वो ड्राइंग उसको दे दीजिए, वो खुद ना खुद सेलेक्ट करके आपको विद टेबल बना करके पूरा कैटलॉग के साथ अटैच करके देंगे वीएवी। आप कभी सेलेक्ट मत कर दीजिए अदर इन केस यू आर मैकेनिकल इंजीनियर, क्योंकि इसमें क्या होता है, एक सप्लायर होता है, उसका रिटर्न एयर होता है, उसमें डायमीटर वगैरह होता है, उसका जो स्पेसिफिकेशन होता है, और रिटर्न एयर का भी स्पेसिफिकेशन होती है, यानी फ्रिक्शन फ्री होना चाहिए। ये सब मामला में हम इक्विपमेंट्स का मामला में हमने क्या करना, मैक्सिमम आपने डिपेंड करना है अपना सप्लायर को, या एक सप्लायर का नहीं, मल्टीपल सप्लायर को आपने डिपेंड कर सकते हैं। बाद में आपने क्वेश्चन पूछ सकते हैं, इसमें क्या है, इसमें क्या है, समथिंग लाइक दिस, ठीक है ना। ये इक्विपमेंट्स का मामले में थोड़ा सा दूर रखना, क्योंकि इसमें आगे करके आपको फॉर एग्जांपल वही कुछ आवाज आ रहा है इसमें, आपने वीएवी सेलेक्ट किया, कुछ लेसर साइज का सेलेक्ट किया और बड़ा साइज का सेलेक्ट किया। बड़ा साइज का सेलेक्ट करने से आपको एक्सपेंस बढ़ेगा, और छोटा साइज सेलेक्ट करने से आपको क्या होता है, इसको ये करेंगे, वॉइस नॉइस बना देंगे उसको अंदर, इसलिए करके आप इस मामले में मत जाइए और इस सिस्टम में लगा दीजिए। और वीएवी यही सिस्टम है जो आपको रूम, पर्टिकुलर रूम का एयर और यानी टेम्परेचर कंट्रोल करने के लिए ये सिस्टम लगाया जाता है एचवीएसी सिस्टम में। थैंक यू फॉर वाचिंग वीडियो, थैंक यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो। और मेरा जो चैनल थोड़ा सा आपने सब्सक्राइब कर दीजिए प्लीज़, क्योंकि मेरा जो नेक्स्ट वीडियो भी आपको मिल जाएंगे। हमने बहुत सारा ट्रेनिंग वीडियोस बना रहा हूँ एचवीएसी का ट्यूटोरियल के साथ, ठीक है। थैंक यू, बाय बाय।